पंजाब पुलिस ने आज अपना फर्ज अदा कर दिया है। उन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किया है। पंजाब पुलिस जिंदाबाद। ये आप सब लोगों की हिम्मत है, आप सब लोगों की जरूरत है, आप लोगों का तावन है, जिस वजह हम कामयाब हुए। आज से ये नामुमकिन काम हमने मुमकिन कर दिया, दरिया को हमने रोका है। ठीक हो गया।